देख रहे हैं एकदम मतलब बिल्कुल। सो हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारी नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही कमाल की होने वाली, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फनी साउंड इफ़ेक्ट कहां से डाउनलोड करें, नो कॉपीराइट आपको कहां से डाउनलोड करना है। आज हम आपको इस वीडियो में सारी चीज़ बताएंगे। आप वीडियो के लास्ट तक बने रहें। इससे पहले चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की नई नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। सो गाइज, हम बात कर रहे हैं कि साउंड इफ़ेक्ट, जो फनी साउंड इफ़ेक्ट है, यानी कि जो कॉमेडी में यूज होता है और सारी वीडियो में जो फनी साउंड इफ़ेक्ट होता है, यूज होता है बैकग्राउंड, वो कहाँ से हम डाउनलोड करें। सो गाइज, सबसे पहले मैं बता दूं कि आपको अपने मोबाइल में जाना है। ठीक है, हम आपको लाइव करके दिखाते हैं किस तरह से होता है, कैसे डाउनलोड करेंगे, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप अपने फ़ोन में कोई ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। जैसे कि हम क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिए। अब हम क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करेंगे फनी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड। ठीक है, क्या फनी साउंड इफ़ेक्ट्स डाउनलोड। उसके बाद यहाँ पे देखिए कई सारी वेबसाइटें खुल जाएंगी, तो आपको मतलब कहीं भटकना नहीं है। ये जो पहला है, ठीक है, इस पर भी मतलब मिल जाएगा, लेकिन ये जो दूसरा है पिक्सावे, इस पर नो कॉपीराइट आपको मिलेगा। यानी कि आप अगर इसको यूज करते हैं तो आपके चैनल पे कॉपीराइट क्लेम आएगा ही नहीं। ठीक है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपको नो कॉपीराइट मिलेगा। तो सेकेंड वाला जो पिक्सावे करके है, इस पर हम क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का मतलब खुल जाएगा फीचर। अब यहाँ से हम प्ले करके दिखाते हैं। ठीक है, यहाँ से मतलब अच्छा मिल जाता है और कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, एक बार हम आपको आवाज़ सुना देते हैं। तो दोस्तों, इसमें बहुत ही अच्छा मतलब है। आपको मतलब कोई दिक्कत नहीं होगी, जैसा आप चाहेंगे वैसा आपको मिल जाएगा, ढेर सारा मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं इसमें ढेर सारा पूरा मतलब, और भी अगर आपको चाहिए तो वो भी मिल जाएगा। ठीक है, जैसा आप चाहेंगे वैसा आपको मिल जाएगा। देख रहे हैं एकदम मतलब बिल्कुल अच्छा जैसे मतलब फनी, अगर आपको मतलब कॉमेडी बना रहे हैं या और कोई मतलब जैसा आप चाहेंगे वैसा आपको मिल जाएगा। आपको मतलब कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आपको यहाँ से नो कॉपीराइट मिलेगा। ठीक है, आपको यहाँ से सारा चीज़ नो कॉपीराइट मिलेगा। जो ये ऑडियो है, जो भी इफ़ेक्ट है, ये सारा आपको नो कॉपीराइट मिलेगा। आपके चैनल पे कभी कॉपीराइट आएगा ही नहीं। बिल्कुल सही, मतलब बिल्कुल भी अच्छे से आप डाउनलोड करते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये ग्रीन कलर का जो एरो बना है, डाउनलोड का निशान, इस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि अभी डाउनलोड हो जाएगा। बस हो गया डाउनलोड। ठीक है, अब हम आपको ओपन करके दिखाते हैं। ये देखिए हमारे फाइल सेक्शन में ओपन हो गया। कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आप यहाँ से डाउनलोड करके अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं। सो गाइज, आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए यूजफुल हो, तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इसी तरह की नई नई वीडियो आप लोगों को मिलती रहेगी। अगर आपको और भी कोई चीज़ चाहिए या कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं। सो गाइस, तब तक के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।